देखिए दोस्तों, हम आज आपके सामने लेके आए ये माइक लेके आए जो सभी कीपैड फ़ोन में उपयोग किया जाता है। लेकिन हम आज आपको बताएंगे कि उपयोग ये किया तो जाता है, लेकिन ये होता किस लिए, क्यों किया जाता है इसका उपयोग इसलिए किया जाता है कि ये जैसे हम बात करते हैं तो हमारी आवाज़ उधर नहीं जा रही, उनकी आवाज़ तो आ रही लेकिन हमारी आवाज़ नहीं जा रही, तो इसका उपयोग करते हैं। ये सभी मोबाइलों में लगता है, कीपैड फ़ोनों में। धन्यवाद। रुला दिया आपने यार, एक आदमी में इतना टैलेंट कैसे होता है।